बजिस पैरट क्यूट ही नहीं स्मार्ट भी होते हैं। आओ जानते हैं उनके कुछ इंटरेस्टिंग फैक्ट। फैक्ट नंबर 1, उनकी मेमोरी काफी स्ट्रांग होती है, वो अपने ओनर को आवाज से ही पहचान लेते हैं। फैक्ट नंबर 2, ये 10 साल तक जी सकते हैं अगर इनकी केयर अच्छे से की जाए तो। फैक्ट नंबर 3, बजिस को रोज 10 से 12 घंटे की नींद चाहिए होती है, बिना नींद के वो इरिटेट हो जाते हैं। फैक्ट नंबर 4, बजिस का हार्ट रेट 300 से 600 बीट पर मिनट होता है। फैक्ट नंबर 5, बजिस अपना नाम समझ सकते हैं, अगर आप रेगुलरली उन्हें एक नाम से बुलाते हो वो उस नाम पे रिस्पॉन्स करने लगते हैं। कौन सा फैक्ट सबसे ज्यादा सरप्राइजिंग लगा, कमेंट